الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے آپ سب بہنیں خیر وافیت سے ہوں گی. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو اپنی عافیت میں خیر میں بھلائی میں رکھے اور ان اعمال کی توفیق عطا کر دے جو اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے اور جس سے اللہ سبحانہ وتعالی راضی ہوں. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم. مجھے امید ہے کہ آنے سے پہلے آپ سب نے اپنی نیتوں کو ریوائول کیا ہوگا. اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعلہ لوجہک خالصا ولا تجعل لأحد فیہ شیئا. اللہم اصلح نیتنا وذریاتنا وزوجنا. اللہم آمین. انشاءاللہ اپنی بک کی طرف چلتے ہیں جو کہ شہر رمضان ہے. اس میں جو ہم ٹاپک دیکھ رہے تھے وہ ہے سحری اور افطاری کا مہینہ. انشاءاللہ پیج نمبر آ جائیے 11 پر آ جائیے اور آج جو ہم دیکھیں گے وہ کیا ہے. افطاری کا وقت خوشی کا وقت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لصائم فرحتان یفرحما اذا افطر فرح واذا لقی ربہ فرح بالصوم. روزے دار کو دو خوشیاں حاصل ہوتی ہیں, ایک اس وقت جب وہ افطار کرتا ہے اور خوشی محسوس کرتا ہے, دوسری جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو روزی کا ثواب دیکھ کر خوش ہو جائے گا. یہ دو خوشی کے موقع ہیں جب ایک مومن کو خوشی ملتی ہے. آپ سوچئے اتنے گھنٹوں کے روزے کے بعد جو پانی کا ڈراپ آپ کے گلے میں اترتا ہے کتنی راحت محسوس ہوتی ہے نا, کتنی شکر گزاری آتی ہے. اس وقت صحیح معنوں میں آپ اس پانی کی نعمت کا شکر ادا کرتے ہیں. اور دوسرا جب انسان یعنی ایک بندہ مومن اپنے رب سے ملاقات کرے گا نا تو اللہ کے پاس روزے کا اجر دے کر کیسے خوش ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا دیدار کروائے. اللہم آمین. پھر دیکھیے افطار جلدی کرنا مسنون ہے. سورج غروب ہوتے ہی روزہ افطار کر لینا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزال الناس بخیر ما عجلوا ما اجل الفطر. کیا جب تک لوگ افطار کرنے میں جلدی کرتے رہیں گے بھلائی پر رہیں گے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِذَا كَانَ أَحَدُكُمْ صَائِمًا فَلْيُفْطِرْ عَلَى التَّمْرِ فَإِنْ لَمْ يَجِدْ تَمْرًا فَعَلَى الْمَاءِ فَإِنَّ الْمَاءَ طَهُورٌ. جب تم میں سے کسی نے روزہ رکھا ہو تو اسے چاہیے کہ کھجور سے افطار کرے, اور اگر کھجور نہ پائے تو پانی سے افطار کرے. بلا شبہ پانی پاک کرنے والا ہے. تو اگر آپ کے پاس ڈیٹس ہیں انشاءاللہ کوشش کیجیے ڈیٹس سے اپنے روزے کو بریک کیجیے, یعنی مراد کے افطار کیجیے. اور اگر آپ کے پاس ڈیٹس اویلیبل نہیں ہیں تو پانی پی لیں, انشاءاللہ اس سے بھی آپ کی رگیں تر ہو جائیں گی. اسی طرح دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے پہلے تازہ کھجوروں سے روزہ افطار فرمائے. اگر تازہ کھجوریں نہ ہوتی تو خشک کھجور تناول فرماتے, یہ بھی نہ ہوتی تو پانی کے چند گھونٹ پی لیا کرتے تھے.
तो ये अल्लाह की नबी की सुन्नत है। तो जो जितना ज्यादा अल्लाह की नबी की सुन्नत को अपनाना चाहता है, कसरत से ऐसे अमाल करे जो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में किए। फिर आप देखिए कि इफ्तारी जो करवाने का अजर है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन फतरा सौइमन कान लहू मिस्लु अजरे ही गैर अन्नहू ला यनकुसु मिन अजरे सौइमी शैआ। जिसने रोजेदार को रोजा इफ्तार कराया उसे भी उतना ही अजर मिलेगा जितना रोजेदार के लिए होगा, और रोजेदार के उस अजर से कोई मतलब उस अजर से कम कोई चीज नहीं होगी। मुराद देखिए उसके अजर में कोई कमी नहीं की जाएगी। तो इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप सब देखते हैं कि रमजान में जहाँ अल्लाह की जिन से हम आम दिनों के मुकाबले में जो एक हमारे पास वाजिब सदका है जैसे जकात है, साथ हम नफली जिसे कहा जाए सदकात भी निकालते रहते हैं ना, तो ऐसे मौके पर रमजान के मौके पर खास कर देखिए रमजान राशन ना, ये आपको मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पे नजर आएंगे ना। तो और ऐसे मौके पर क्या करें जहाँ आप अल्हम्दुलिल्लाह खुद रोजा रखेंगे और जब इफ्तारी करेंगे तो आपको कितना अच्छा लगता है ना। तो ऐसे ही वो बहन भाई, वो हमारे प्यारे जो किसी वजह से इस खाने की नेमत से महरूम है, वो भी बेचारे रोजा रखे, उनका भी दिल चाहता है कि रोजा खोले तो उनको भी खाना मिले ना। तो ये एक जैसे कहा जाए इंसान के दिल में एक कैफियत पैदा होती है कि किसी के काम आना। और अब देखिए कि कहते ना हिकमत है कि राइट टाइम टू राइट डिसीजन, तो रमजान के महीने में चूंकि ये पूरा मंथ जैसे कहा जाए फास्टिंग का महीना है, तो ऐसे मौके पर जब आप खुद उस चीज से गुजरते हैं जिससे गरीब लोग डेली गुजर रहे होते हैं, और आप उनको जब अल्हम्दुलिल्लाह अपने माल में से उन पर खर्च करते हैं ताकि वो भी खुशी से रोजा खोलें, तो इनशाला जो भी वो रोजा रखेंगे इनशाला अल्लाह ताला उनके अजर में से आपको भी देगा और उनके अजर में भी कोई कमी नहीं आएगी। तो करने के काम क्या है, सीरिया अफतारी का एहतमाम एतदाल के साथ करेंगे, ये नहीं कि सारा वक्त आपने सीरिया और अफतारी बनाने में लगा दिया और जो आपको दुआ करनी थी जो जिसे कहा जाए एक इबादत करनी थी वो पीछे चली गई ना, क्योंकि ये शहरो तआम नहीं बल्कि शहरो सयाम है। बहुत मुरक्कन गिज़ा और पेट भर कर खाने से परहेज करें ताकि जिस्म में सुस्ती पैदा ना हो। आप जब कभी ओवर ईटिंग करते हैं तो आपको थोड़ी देखिएगा कि देर के बाद नींद आना शुरू हो जाती है, आपकी जिस्म एक ढीला सा पड़ जाता है, दिल चाहता है कि थोड़ी देर आराम कर लेना। तो ऐसे फूड्स लीजिएगा कि जो आपको एक्टिव बनाए, जो आपको मजीद आगे काम करने के काबिल बनाए। फिर बचा हुआ खाना को जाया ना करें बल्कि किसी जरूरतमंद को दे दें। यहाँ तो बड़ा मुश्किल होता है लेकिन आप बैक टू होम में देखिए कितने लोग होते हैं ना जिनको ये आप बचा हुआ खाना दे सकते हैं जो कि सही हालत में होता है, लेकिन यहाँ तो थोड़ा मुश्किल होता है। तो फिर आप उसी क्वांटिटी में बनाएं कि आप उसको या तो बचा है तो फ्रिज में डाल दें ताकि कल काम आ जाए, या फिर इतना बनाएं कि वो उसी दिन खत्म हो जाए। फिर देखिए कि इस जो अफ्तार की दुआएं हैं रोजा खोलते वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कलमात कहते थे, अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिज़्क़िका अफ्तरतु। ठीक है, ए अल्लाह मैंने तेरे लिए रोजा रखा और तेरे ही दिए मेरे से रिस्क से इफ्तार किया। फिर देखिए यहाँ पे लिखा हुआ ये दईफ है ना, ये जो हदीस है ये दईफ है, मिश्कात में आती है। तो इंशाल्लाह आप किस दुआ का एहतमाम करेंगे, ज़हबज़मउ वब्तलतल उरूकु वसबतल अज्र इंशाअल्लाह। तो प्यास खत्म हो गई, रगे तर हो गई और रोजी का सवाब इंशाल्लाह पक्का हो गया। तो आप इस दुआ का एहतमाम करेंगे जब आप इंशाल्लाह रोजा खोलेंगे और अल्लाह की शुक्रगुजारी बजा लाएंगे। फिर ये कि रोजा अफ्तार करने कराने वालों को तो भी आपने दुआ देनी है। आपको याद है कि ये दुआ आती है कि सात बिन उबादा रदी अल्लाह अनु के पास रोजा अफ्तार किया गया, फिर ये उन्होंने ये दुआ दी, अफ्तारा इंदकुम सुआइमुन व अकला तआमकुमुल अबरार व सल्लत अलैकुमुल मलाइका। यानी अल्लाह के नबी ने क्या किया था, हजरत साहब के पास रोजा इफ्तार किया था तो उनको फिर ये दुआ दी थी कि रोजेदार तुम्हारे यहाँ रोजा इफ्तार करते रहे, नेक लोग तुम्हारा खाना खाते रहे और फरिश्ते तुम्हारे लिए दुआएं करते रहे। अल्लाह अकबर, कितना पावरफुल दुआ है ना। तो आपको अगर कोई इफ्तार पार्टी में बुलाता है, वैसे तो इतना सोशलाइज ना कीजिए इस महीने में, इसमें फोकस कीजिए अपनी अपने ऊपर मुरादे के, अपना मुहासबा अपना मुजाहिदा कीजिए और इबादत में वक्त सर्फ कीजिए। जो जो काम करने के आपको इस किताब में बताए जा रहे हैं वो काम कीजिए, लेकिन फिर भी बाज़ औक़ात लोग नाराज होते हैं आप इसके रिश्ते
तो अगर आपको जाना पड़े और किसी को आप इफ्तार किसी के घर में कर रहे हैं, तो ऐसे मौके पर जरूर उनको ये दुआ दीजिए। अब तो ऐप्स भी हैं, ये दुआ मौजूद है, नहीं तो इसको अपने पास लेके नोट कर लें और इंशाल्लाह जरूर उसको दें। बल्कि इसका जब कभी कहीं किसी के यहाँ जाए तो कार्ड पे लिख लें कुछ, आप उनको कोई भी कार्ड दें तो उसमें ये दुआ लिख कर दे देना, तो अल्लाह ताला मेरे और आपके लिए आसान कर दे। अल्लाह सुबहाना व ताला हम सब को हम सब का रोजा बेहतरीन अंदाज से गुजार दे। अल्लाहुम्मा आमीन। इंशाल्लाह मूव ऑन हो जाएंगे अपने खुलासे कुरान की तरफ। आज इंशाल्लाह हमारा जुज नंबर 9 है। आप देखिए कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 8वीं पारी के आखिर में आपने देखा था कि शुएब अलैहिस्सलाम का किस्सा शुरू हुआ था, और इस किस्से का जो बाकी हिस्सा है वो 9th पारी के आगाज में बयान किया गया। शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बुराइयों और फितना फसाद पर रोक टोक की, तो जो इनके मुतकबिर सरदारों ने क्या किया, इनको धमकी दी और कहा, हे शुएब, हम तुम्हें और जो लोग तुम्हारे साथ ईमान लाए हैं इनको अपनी बस्ती से निकाल देंगे, या फिर दूसरी सूरत यह कि तुम भी हमारे दीन में आ जाओ। तो आप अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ऐसा नहीं हो सकता, बाकी जो कुछ करना है कर लो, हम अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा करते हैं। ये है अम्बिया अलैहिस्सलाम का अखलाक, ये था उनका अल्लाह ताला से ताल्लुक। कौम के सरदार धमकी दे रहे हैं और शुएब अलैहिस्सलाम कहते हैं कि तुम्हें जो करना है कर लो, हम अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा रखते हैं। तो मेरे और आपके सीखने की बात क्या है कि एक ईमान वाले का जो तवक्कुल होता है, भरोसा होता है, वो अल्लाह सुबहाना व ताला पर होता है। लोग आपको बात बात पे धमकी देते हैं, आपके कबासुकात आपको किसी बात पर टॉन्ट करेंगे दीन पर आने की वजह से, कभी कभी आपको बुरा भला कहेंगे, कभी आप पर गरजेंगे कि आपने अपना क्या कहकर बना लिया, आपके घर वाले आपको बासुकत नाराज होंगे और नहीं चाहेंगे कि आप इस अंदाज से दीन को रिप्रेजेंट करें। तो ऐसे मौके पर एक बंदे का अल्लाह पर तवक्कुल भरोसा होता है, और वो यही समझता है कि हसबुनल्लाहु व नियमल वकील, नियमल मौला व नियमल नसीर। तो जितना ज्यादा इंशाल्लाह अल्लाह पर तवक्कुल होगा, अल्लाह के इज़्ज़त से आप देखिएगा कि आपके काम आसान हो जाएंगे। इसीलिए कहा, अगर इन बस्तियों के रहने वाले ईमान ले आते और तकवा इख्तियार करते तो हम इन पर आसमान और जमीन में बरकतें खोल देते, लेकिन क्या किया, इन्होंने तकजीब की तो हमने इनके अमाल की वजह से इनको पकड़ लिया। तो याद रखिए, अल्लाह की तरफ से किसी की उम्र में बरकत डाल दी जाती है तो वो थोड़ी मुद्दत में वो क्या बहुत ज्यादा, जिसे कहा जाए नुमाया अंदाज से, वो कुछ काम सर अंजाम दे देता है जो आम लोग मुद्दत तक वो मतलब वो काम नहीं कर सकते। तो ये जो है ना कि तकवा जब इंसान की जिंदगी में आता है ना, तो याद रखिए तकवा जो है बेसिकली इंसान की जिंदगी में बरकत के दरवाजे खोल देता है। तो कुरान की तालीम ये है कि अगर लोग ईमान और तकवा का रास्ता अख्तियार करेंगे, यहाँ पे दो कंडीशन है, ईमान और तकवा, तो अल्लाह ताला क्या करेंगे, जमीन और आसमान की बरकत के दरवाजे खोल देंगे। लेकिन इंसानों की अक्सरियत हमेशा इसी तरह रही है ना, कि वो ईमान और तकवे का रास्ता अख्तियार करने के बजाय अपनी मनमानी करना चाहती है और अल्लाह की नाफरमानी करना चाहती है, और दुनिया में तरक्की इसी अंदाज से करना चाहती है ना। अल्लाह ताला मुझे और आपको बचाए, अल्लाह ताला मुझे और आपको अपना तकवा दे दे। अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवाहा व ज़क्कीहा अंता खैरु मन ज़क्काहा अंता वलीयुहा व मौलाहा। अल्लाह ताला हम सबको बचा लियो। देखिए कौमों ने भी किया, उन्होंने भी ऐसा किया, और फिर देखिए उन पर उनकी शामत आई और उनको जिसे कहा जाए अजाब से दो चार होना पड़ा। अब आगे देखिए मुख्तलिफ अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के किस्से बयान करने के बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जुटलाने वाली कौमों के बारे में जो हमारी सुन्नत है और हमारा दस्तूर ये रहा कि हम उन्हें हर तरह से समझाने की कोशिश करते हैं, तंगी में भी और तकलीफ में भी मुबतला करते हैं, शायद वो हमारी तरफ रुजू करें, लेकिन जब वो नरमी या सख्ती किसी भी तरीके से नहीं समझते तो क्या होता है, अल्लाह ताला कहते हैं कि हम उन्हें अचानक अपने अजाब की गिरफ्त में ले लेते हैं और उन्हें खबर ही नहीं होती। फिर अल्लाह ताला अपने नबी को तसल्ली दे रहे हैं ना, जो कौम आपका इनकार कर रही है, तकबर कर रही है, तो आप गम और मलाल ना करें, ये बस्तियां हैं जिनके कुछ अहवाल हम आपको सुनाते हैं, इनके पास इनके रसूल वैसे निशाने लेकर आए, फिर ऐसा ना हुआ कि इस बात पर ईमान ले आते जिसे वो पहले झुटला चुके थे। इसी तरह अल्लाह ताला काफिरों के दिलों पर मोहर लगा देता है। और देखिए कि अल्लाह ताला कितनी अपने नबी से मोहब्बत करते हैं ना, कि आपको जिसे कहा जाए तसल्ली
तसल्ली दे रहे हैं, आपकी हिम्मत अफजाई कर रहे हैं, आपको हौसला दे रहे हैं कि आप गम ना करें। इसीलिए पिछली बस्तियों का जिक्र कर दिया ताकि आपको तसल्ली हो ना कि सारे अंबिया के साथ ऐसा हुआ है कि कौमों ने क्या क्या जुटला दिया है। तो ऐसे मौके पर क्या उनको अल्लाह ताला अजाब में मुबतला करते हैं और फिर अल्लाह ताला काफिरों के दिलों पर मोहर लगा देते हैं। अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाहुम्मा या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ुलूबना अला दीनिक। अल्लाह ताला हम सबको अपने दीन पर जमा दे। फिर देखिए कि इन छह अंबिया जिनके किस्से आपने सूरह आराफ में देखे थे, इनमें तफसील के साथ जो मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है ना वो बयान हुआ है। इसलिए आप देखिए कि इनकी कौम की जहालत जो थी अकवामे आलम की जहालत से बढ़कर थी, और आपकी जो मुखातिब कौम में ऐसा फर्द भी था जो खुदाई का दावेदार था, आपको जो मौजाद अता किए थे वो भी सबके अंबिया के मौजाद के मुकाबले में ज्यादा वाजे थे। खास तौर पर देखिए असा और यदि रैदा, ये दो ऐसे मौजाद थे कि जिनका इनकार करने के लिए आप सोच लीजिए जिनकी जिनकी निगाह ही नहीं दिल अंधे होते हैं ना, वही इन मौजाद का इनकार करते हैं। तो फिरौन और उसकी जो कौम थी यानी कब्तियों ने क्या किया, बनी इसराइल को गुलाम बनाकर रखा था और उन पर तरह तरह के मजालिम जिसे कहा जाए ढाते रहते ना, मुख्तलिफ आजमाइश में मुख्तलिफ तरीके से उनको जिसे कहा जाए सताते रहते। तो बनी इसराइल जो थी उस जमाने में मिस्र आए थे, जब उनके शहर और गाँव में शदीद कहत की लपेट में आ गए, फिर वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के जेरे साया यही आबाद हो गए और उनकी नस्ल में रोज बरोज इजाफा होता गया, यहाँ तक कि इनका शुमार मिस्र की दूसरी बड़ी कौम में होने लगा। फिर क्या हुआ, फिर मुख्तलिफ फिरौनों ने अपने दौर में उन्हें जुल्मो सितम का निशाना बनाना शुरू कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को बदतरीन गुलामी से रिहाई दिलाकर उनके अपने वतन यानी अर्ध मुकदस में ले जाना चाहते थे। इसीलिए आपने फिरौन से कहा कि बनी इसराइल को मेरे साथ भेज दो। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के सामने ये दावा किया कि मैं रब्बुल आलमीन की तरफ से रसूल बनाकर आया हूँ, तो फिरौन ने क्या किया, मजाक के तौर पर कहा, अच्छा अगर वाकई तुम अपने दावे में सच्चे हो तो कोई मौजजा दिखाओ। आपने अपनी लाठी जमीन पर डाल दी, जो देखते ही देखते एकदम खौफसर इतना खौफनाक अजदहा की शक्ल इख्तियार कर गई। फिर आपने अपना हाथ बाहर निकाला जेब से, तो ऐसा नूर निकला जिससे अर्जो समा के दरमियान बिल्कुल रोशनी हो गई यानी चमकने लगी। और बाज तफासीर में यह भी आता है कि जब फिरौन ने लाठी को सांप बनते हुए देखा तो डर के मारे तक से छलांग लगा दी और भाग खड़ा हुआ। फिर उसे यह डर लाहा हो गया कि कहीं लोग मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ना ले आए, इसलिए उसने अपने मशीरान खास से कहा, ये खास जादूगर है जो तुम्हारे इस मुल्क पर कब्जा जमाना चाहता है, लिहाजा तुम मुझे मशवरा दो कि क्या करना चाहिए। उन्होंने कहा, हमारे मुल्क में बड़े बड़े माहिर जादूगर हैं, इन सबको जमा कर लिया जाए ताकि वो एक मजमा आम के सामने मूसा को शिकस्त दें। चुनांचा यही किया गया, एक मखसूस मैदान और मुअय्यन दिन में मिस्र के हजारों लोग जमा हो गए। साहिरों के जादू के जवाब में जो जादूगर थे उनके जादू के जवाब में मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना मौजजा दिखाया। तो जो जादूगर थे जो साहिराने मिस्र थे, मिस्र में बड़े मिस्र के जो बड़े बड़े जादूगर थे बेख्तियार सजदे में कर गए और उन्होंने ईमान कबूल कर लिया। उनके कबूल ईमान ने फिरौन को एकदम से जैसे काजा परेशान कर दिया, मुरादे के वो चीख पड़ा और वो गालिम गलोच और धमकियों पर उतर आया। लेकिन उन नौ मुस्लिमों के दिल दिल जो थे अल्हम्दुलिल्लाह ईमान के नूर से मुनव्वर हो चुके थे, ईमान उनकी जड़ में पेवस्त हो गया था। इसीलिए देखिए जब ईमान दिल में उतरता है ना तो फिरौन की धमकियां जिसे कहा जाए उनको जो है उनको इस्तकामत के रास्ते से हटा ना सकी, उनके पाँव में जो इस्तकामत थी उस लक्ष्य उसके अंदर लफ्जिश पैदा ना कर सकी। तो ये होता है सही मायनों में ईमान। आप देखिए मैं और आप यहाँ रुक के चेक करें कि देखिए जादूगर माहिर थे, एक्सपर्ट थे अपने काम में, उनको पता था जादूगरी क्या होती है, लेकिन जब मूसा अलैहिस्सलाम के मौजजात को देखा तो फौरन सजदे में गिर गए। ये होता है एक मोमिन का रवैया, जब हक नजर आता है तो हो नहीं सकता कि वो अल्लाह के हुजूर सजदे में चला जाए। अपने आपने जिसे कहा जाए जिस हफ्सा के जो बादशाह नजाशी को देखा था कि जब कुरान की आयात सुनी तो किसी की बात नहीं सुनी और कहा कि ये हक है और यही मूसा ईसा अलैहिस्सलाम लेकर आए ना, तो क्योंकि फितरत सलीम जिसे कहा जाए मसक नहीं हुई थी ना। इसी तरह सीन देखिए जादूगर भी फितरत पर थे ना, जब उनको सही रोशनी मूसा अलैहिस्सलाम की शक्ल में मिली तो फौरन सजदे में गिर गए और ईमान ले आए। तो जिंदगी में हमारे ऐसे हादसा होते हैं जो हमें अल्लाह की तरफ ले जाने का जरिया बनते हैं ना। तो जिंदगी में जब कभी कोई मुसीबत आए, कोई परेशानी आए, याद रखिए हर वो मुसीबत
मुसीबत, हर वो परेशानी बहुत अच्छी है जो आपको अपने रब से जोड़ दे, जो आपको बंदगी के रंग में डाल दे, जो आपको अल्लाह का बंदा बना दे। और हर वो तकलीफ, हर वो परेशानी, हर वो दुख बहुत बड़ा है जो आपको अल्लाह से दूर कर दे। अल्लाह ताला मुझे और आपको जब कभी परेशानी आए, अब देखिए छोटी परेशानी आई थी फिरौन के ऊपर, लेकिन आप देखिए और मूसा अलैहिस्सलाम को देखिए कितनी हिम्मत के साथ अल्लाह की मदद के साथ वो काम करते हैं, लेकिन देखिए अल्लाह ताला ने कैसे उनके जो मूसा अलैहिस्सलाम के साथ साहिरों को मिला दिया, जादूगरों को मिला दिया, और उनके साथ ही हो गए ना, और उनके अगेंस्ट मुकाबला करने आए थे और कैसे सजदे में गिर गए और ईमान कबूल कर लिया। तो ईमान है ही ऐसी चीज, ये कुरान है ही ऐसी चीज, ये सदाकत सच्चाई है जो इंसान को वाकई अल्लाह का बंदा बनाती है ना। फिर इंसान किसी भी हालत में सब कुछ जाने देगा लेकिन ईमान को नहीं जाने देगा। अल्लाह ताला मुझे और आपको भी इसी तरह इस्तकामत का पहाड़ बना दे। अल्लाहुम्मा हदीना वसद्दना वसलुल सकीमता कुलूबिना। फिर आप देखिए कि फिरौन और उसकी कौम की जानिब से मूसा अलैहिस्सलाम की दावत के जवाब में मुसलसल तकबर, सरकशी, इंकार और जुल्म सितम का सिलसिला जारी रहा। फिर आप देखिएगा यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने उन्हें यक्के बाद दीगरे मुख्तलिफ अजाबों और आजमाइशों में मुबतला कर दिया। अल्लाह ताला ने ऐसा तूफान भेजा जिससे इनकी खेतियां तबाह हो गई, टिड्डियों के दिल आए जो दरख्तों के पत्ते तक चट कर गए, इस कदर घुन पैदा हो गई कि उन्होंने जमा शुदा गल्ले को नाकाबिले इस्तेमाल कर दिया, बेंडकों की इतनी कसरत, इतनी ज्यादा कसरत हो गई कि बात करने के लिए मुंह खोलते तो मेंढक मुंह की तरफ छलांग लगाते, इनकी नहरों कुएं और जैसे कहा जाए मटकों का पानी खून में तब्दील हो गया। जब कोई अजाब आता तो मूसा अलैहिस्सलाम के सामने आते और खूब आहुजारी करते, एंदो इकरार करते कि अल्लाह ने उस अजाब से निजात दे दी तो हम जरूर तुम पर ईमान ले आएंगे। लेकिन जब अजाब टल जाता तो वही कुछ करने लगते हैं जो पहले कर रहे थे। और फिर यूं हुआ कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को फिरौनियों के अजाब से निजात दे दी और मूसा अलैहिस्सलाम उन्हें रात की तारीकी में मिस्र से लेकर निकल गए। आप देखिए कि अल्लाह ताला से हम भी कितनी बाज़ोकात मिन्नत मान लेते हैं ना, अल्लाह ना करे कोई ऐसी आफत, कोई ऐसी मुसीबत हमारी जिंदगियों में आ जाए कि जो हमें चैन से जीने ना दे, उस वक्त अक्सर लोग मन्नत मांग लेते हैं ना। और जब आप देखिए कि उस वक्त तो कहते हैं कि हम अल्लाह के बंदे बनेंगे, आप देखिए ना अल्लाह ना करे अपनी कोई औलाद बीमार हो जाए, अगर आप दुनिया की तरफ हैं और अल्लाह को हिदायत देता आप दीन की तरफ आते हैं, आप कितना ज्यादा जिसे कहा जाए अल्लाह करते मुरादे के अल्लाह से लो लगाते। लेकिन जब वो परेशानी आपसे दूर हो जाती है तो अक्सर नहीं होता कि हम वापस उसी दुनिया में चले जाते हैं, ये इंसान का मिजाज है, यही रवैया है। आप देखिए बनी इसराइल ने भी ऐसा किया ना, कैसे मूसा अलैहिस्सलाम के पास आउजारी और एहदो इकरार करते हैं कि अल्लाह ताला हमें इस अजाब से निजात दे दे तो हमें मान ले आएंगे, लेकिन अजाब टलता तो वही कुछ करते जो पहले कर रहे थे। ये इंसानी रवैया है। अल्लाह ताला मुझे और आपको बचा के रखे, अल्लाह ताला हम सब पर अपनी रहमत करें, हम जो अल्लाह से वादे वईद करें, अल्लाह अल्लाह ताला से वादे करें, अहद करें, तो याद रखिए और दुआ करें कि उसको पूरा करें। अल्लाह ताला ये मतलब कहते हैं ना कि इंसान का जो हक है अल्लाह ताला पर, जो भी हमने अल्लाह ताला से अहद किया है उसकी पासदारी करें, उसको पूरा करें। अब क्या हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को फिरौनियों के अजाब से निजात दे दी और मूसा अलैहिस्सलाम उन्हें रात की तारीकी में मिस्र लेकर निकल गए। आज़ादी नसीब हुई तो दस्तूरे ज़िंदगी की ज़रूरत महसूस हुई कि अब ज़िंदगी गुजारनी है, तो अल्लाह ताला ने क्या किया, अपने नबी को कोहे तूर पर बुलाया, वहाँ आपने 40 रोजे रखे, फिर आपको बारी ताला से हम कलामी का शर्फ भी हासिल हुआ, और फिर क्या हुआ, और फिर दस्तूरे ज़िंदगी के तौर पर आपको तौरात भी अता हुई। आप देखिए कि मूसा अलैहिस्सलाम जो थे अल्लाह की दीदार की ख्वाहिश रखते थे ना, तो कोहे तूर पर जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को शर्फ हम कलामी बख्शा तो उन्होंने अल्लाह से दरख्वास्त की कि मुझे अपना रुख़े अनवर का दीदार करवाइए। अल्लाह ने फरमाया तुम मुझे नहीं देख सकते, अलबत्त अपनी तजल्ली पहाड़ पर मैं डालता हूँ, अगर पहाड़ अपनी जगह कायम रह गया तो तुम मुझे देख सकोगे। जब अल्लाह ताला ने पहाड़ पर तजल्ली डाली तो वो फट कर रेजा रेजा हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम ये मंजर देखकर बेहोश हो गए और जब होश आया तो बारगाह खुदावंदी में अर्ज किया, क्या सुभानक तुबतु इलैक व अना अव्वलुल मुमिनीन, ए अल्लाह तू पाक है कि कोई तेरा जलवे की ताब ला सके, मैं तेरी तरफ रुजू करता हूँ और सबसे पहले ईमान लाने वाला हूँ। हम में से हर कोई अल्लाह का दीदार चाहता है ना, तो उसके लिए रमजान की घड़ियां आ रही हैं। अल्लाह ताला से वो कमिटमेंट जो मैं और आप वादे अलस की शक्ल में कब
पक्का कर चुके हैं ना, लेकिन कितनी दफा उन कमिटमेंट को तोड़ते हैं। तो ये मौका है अल्लाह की तरफ रुजू करने का। ये रमजान जो है मगफिरा का महीना भी, अल्लाह से माफी मांगे और अल्लाह से अल्लाह की दीदार की ख्वाहिश रखे, और उसके लिए अल्लाह ताला से खूब खूब दुआ मांगे। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिदा बादल कदा व अस्अलुकल बर्दल आइश बादल मौत व अस्अलुका लज्जत नजर इला वजहिका व शौक इला लिकाइका फी गैरि दर्रा मुदर्रा वला فتنة مضلة اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين। इस दुआ को याद कीजिए, खूब मांगे रमजान की घड़ियों में, और स्पेशली सहरी के वक्त इस वक्त दुआएं कबूल होती हैं। तो अब क्या हुआ कि आपने देखा कि जिसे कहा जाए कि मूसा अलैहिस्सलाम से कैसे मतलब अल्लाह का जैसे ख्वाहिश की ना जैसे देखने की, लेकिन आप देखिए नहीं आपसे बर्दाश्त हो सका और आप कैसे गिर गए ना। उसके बाद हुआ यही कि आप अलैहिस्सलाम की अदम मौजूदगी में सामिर नाम का एक शख्स था, उसके बहलाने पिसलाने पर बनी इसराइलियों ने बछड़े की इबादत शुरू कर दी। आप वापस तशरीफ लाए तो आपको इनकी इस मुशरिकाना हरकत से बेपनाह दुख हुआ। इसराइली अजीब कौम थी ना, कदम कदम पर फिसल जाते, वादे करते और भुला देते, अहकाम इलाही का मजाक उड़ाते और उनमें तावील और तहरीफ तक से बाज नहीं आते थे। उन्हें हुक्म दिया गया था कि बैतुल मक्तस में सर झुका कर दाखिल होना है, मगर वो सर उठाकर और घसीटते हुए दाखिल होते। उन्हें कहा गया था हफ्ते के दिन अल्लाह की इबादत के सिवा कुछ ना करो, मगर वो हीले बहाने से मछली का शिकार करने लगते। इनके सरों पर कोहे तो उठाकर तौरात पर अमल का वादा लिया गया, मगर वो अपने वादे को निभाने में नाकाम रहे। अब ये देखिए कि ये तमाम वाकयात सूरह आराफ में तफसील से जैसे कहा जाए इनको जिक्र किया गया है ना। मैं और आप यहाँ पे रुक के सोचें कि क्या कुछ इन्होंने बदामालियाँ की ना, और किस किस तरह से अल्लाह ताला ने इनको क्या क्या नियमतें दी थी ना, लेकिन इसके बावजूद कदम कदम पर फिसल जाते, वादे का पास ना करते, भुला देते। आज हम भी तो यही कुछ कर रहे हैं, हमने भी तो क्या कुछ अल्लाह ताला से अल्लाह के बंदों से आपस में एक दूसरे के साथ अहद और मुहिदे करते तो हम उसका पास रखते हैं, हमने कदम कदम पर फिसल जाते। अपनी शादियों में देखिए, हम तो दीन की महफिल में दीन का लिबादा ओढ़ते, शादी की महफिल में कोई हमें पहचानता भी नहीं कि हम वही दीनदार लोग हैं। तो कहने का मकसद है हम कितनी जगह नहीं फिसलते, हम अपनी इबादत में तो दीन को ले आते हैं, लेकिन जब मामलात होती है, जब शादी ब्याह होती है, जब फौतगी होती है, जब हमारी तिजारत होती है, जब हमारा लेन देन होता है, जब हमारी अदालत होती है, तो वहां पे दीन कहाँ चला जाता है। वहां पे तो अक्सर अहकाम इलाही का मजाक भी उड़ाया जाता है। आप शादी ब्याह में देख ले, उस वक्त भी लोग आप अगर बाई में तो आपको कोई ना कोई रिमार्क्स पास कर दिया जाएगा, तुम इस हाल में जाओगे। मुराद ये थोड़ी होता है कि तुमने ये क्यों पहना, मजाक की मुराद ये होता है कि इंसान का एक तरह से एक मतलब ताज्जुब का अंदाज होता है कि तुम इसमें जाओगे। तो कहने का मकसद है कि आज बनी इसराइल का ये रवैया कितना तेजी से नजर आता है ना। इनको तो मना किया गया था कि भाई हफ्ते के दिन ऐसा काम नहीं करना, लेकिन देखिए कैसे हीले बहाने करते हैं ना। आज भी हम हीलों बहानों से जो हुक्म हमारे नफ्स के साथ हमें आसान लगता है, हमारा नफ्स उसके लिए राजी होता है, तो वो तो काम में और आप कर लेते हैं, लेकिन जो नफ्स पर भारी है फिर हम उस काम को कहते हैं चलो अल्लाह तो गफूर रहीम है, सभी कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला अपनी रहमत से जिसे कहा जाए माफ कर देगा। याद रखिए अल्लाह ने इरशाद फरमाया है मेरी रहमत तो हर मखलूक के साथ शामिल है, अलबत्ता रहमत खास उनको अता करूंगा जो मेरी नाफरमानी से नचते, मेरी राह में माल खर्च करते हैं, जो मेरी आयात पर दिलो जान से गहरा ईमान यानी यकीन रखते हैं। यहाँ पे रुक के सोचिए, मैं और आप अल्लाह की रहमत चाहते हैं तो चल जितना ज्यादा हो सके ज्यादा से ज्यादा अल्लाह की नाफरमानी से बचें, अल्लाह की राह में आगे पीछे ऊपर नीचे हर तरह से माल खर्च करें और दिलो जान से इन आयात पर ईमान लेकर आए, यकीन रखें। इसीलिए बताया कि मेरी रहमत खास उन लोगों के लिए जो अल्लाह के नबी के इत्तेबा करेंगे, और इत्तेबा के हवाले से हमें तीन बातें बता दें। नंबर वन क्या करना है, हमें भी नेक जैसे अल्लाह के नबी करते थे नेकी का हुक्म देते बुराई से रोकते, हमें भी करना। फिर ये कि पाकीजा चीजों को हलाल करना और खबीस चीजों को हराम ठहराना। फिर ये कि शिर्क और बिदात और बीजा रसूमात के बोझ नो इंसानी से दूर करना। मैं और आप ये काम करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के नबी की इत्तेबा, और अगर नहीं तो करिए ये काम। फिर देखिए आयत के आखिर में फरमाया वही लोग फला पाएंगे जो आपके ताल्लुक की इस शराइत को पूरा करेंगे। नंबर वन ईमान लाएंगे, नंबर टू आपसे तमाम
तमाम इंसानों से बढ़कर मोहब्बत करेंगे। नंबर 3, खिदमत दीन के मिशन में आपके दस्त बाजू बनेंगे। हम करेंगे, हम अल्लाह, आप देखिए ना, ओलम जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विरासत थी, जो अम्बिया हैं वो वर्से में कोई दरहम और दिनार छोड़ के नहीं जाते, बल्कि इल्म का वर्सा छोड़ के जाते हैं। तो मैं और आप अगर चाहते हैं कि अल्लाह के नबी के वर्से में से हिस्सा लें, तो दीन के कॉज में अपने आप को जैसे गाजर लगा दीजिए। फिर चौथी चीज़ क्या, जो नूर कुरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ उसकी पैरवी करेंगे। यहाँ पे रुक के मैं और आप देख लें कि क्या मैं और आप फला पाना चाहते हैं, तो फिर उसकी तो शरायत ये है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, उस जात की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, तुम में से कोई उस वक्त तक ईमानदार नहीं हो सकता यहाँ तक कि मैं उसकी वालिद और औलाद से ज्यादा महबूब ना हो जाऊँ। हाँ देखिए, यही चीजें होती है ना औलाद, जो आपके रास्ते बाजों का दीन के रास्ते में आपके लिए बेड़ियाँ बन जाती है। तो जब तक अल्लाह और उसके बाद उसके रसूल की मोहब्बत सबसे ज्यादा टॉप ऑफ द टॉप नहीं होगी, मैं और आप दीन का काम कर ही नहीं सकते। अपनी मोहब्बतों को चेक कीजिए, अपनी जैसे कहते हैं, जैसे कहते हैं, देखिए आप दीन के लिए क्या कुछ कोशिश करते हैं। नहीं है तो खूब अल्लाह ताला से अल्लाह की मोहब्बत मांगे और अल्लाह के नबी की मोहब्बत मांगे। दुआ दी ना, اللهم إني أسألك حبك حب ما يحبك حب عمل يقربني إلى حبك। इसलिए बताया, अल्लाह की नबी की रिसालत तमाम इंसानों के लिए है ना, आपको हुक्म दिया गया था, आप ऐलान फरमा दे कि ऐ लोगों, मैं तुम सब की तरफ अल्लाह का रसूल हूँ। उसके बाद तमाम इंसानों को हुक्म दिया गया कि अल्लाह और उसके नबी पर ईमान लाओ, उनकी इत्तेबा करो, ताकि अल्लाह की बारगाह में हिदायत की नेमत हासिल करो। तो हिदायत अगर पाना चाहते हैं तो क्या काम करना पड़ेगा, नबी पर ईमान ला कर आपकी इत्तेबा करनी पड़ेगी। अल्लाह ताला हम सबको नबी के फुट स्टेप पर चलने वाला बना दे। जितना ज्यादा जिंदगी में आप आसानी चाहते हैं ना, उस आसानी का राजी यही है कि सुन्नत पे इत्तेबा करें। फिर आगे देखिए, अल्लाह के महबूब बंदों की 3 सिफात बयान की जा रही। पहली सिफत यह है कि वो अल्लाह की किताब के साथ चिमर जाते हैं, यानी उसके हुकूक अदा करते हैं। दूसरी ये कि वो नमाज कायम करते हैं। तीसरी ये कि वो लोगों की इसलाह की कोशिश करते हैं। तो खुशखबरी दी गई कि इन सिफात के हामिल बंदों को अजर अजीम से नवाजा जाएगा। और आगे जिसे कहा जाए अहदे अलस की बात हो गई ना, आप देखिए बनी इसराइल से वादा लेने का जहाँ जिक्र हुआ, उसी की मुनासबत से आगे बता दिया गया कि आलम अरवा में भी तमाम इंसानों से भी अल्लाह के हुक्मों की तामील का वादा लिया गया था, मगर अक्सर इंसानों ने इस अहद को फरामोश कर दिया। आप देखिए कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल में कयामत तक पैदा होने वाले तमाम इंसानों की अरवाह को जमा फरमाया और उनसे पूछा, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। सबने जवाब दिया, हाँ आप ही हमारे रब है। इस अहद की याद दहानी इसलिए कराई गई ताकि कोई ये ना कह सके कि मुझे तो ये अहद याद ही नहीं, या फिर ये उजर पेश करे कि शिर्क का आगाज तो हमारे बाप दादा ने किया था और हमें ये जुर्म उनकी तरफ से मिला था, लिहाजा हमारा कोई कसूर ही नहीं है। अहद अलस की वजह से तौहीद की मार्फत इंसान के बातिन में रखती गई है और शिर्क की नफी इंसान अपने अंदर महसूस करता है। इसके बावजूद अगर कोई शिर्क करता है तो वो खुद मुजरिम है। आज कितने लोग हैं ना इस अहद को बुला बैठे और अल्लाह के साथ कितने पार्टनर्स बना बैठे हैं ना। मैं और आप यहाँ रुक के सोचें, मैंने और आपने, हम सब ने अल्लाह ताला से ये अहद रखा था ना, लेकिन इसके बावजूद देखें आज कितनी अल्लाह के इस अहद के साथ हम जिसे कहा जाए उसकी पासदारी नहीं करते ना। वही बात है ना कि इंसान के अंदर कमजोरी है, इंसान जिसे कहा जाए भूल जाता है, उसके अंदर नसियान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कमजोरी को यूं बयान फरमाया है, नसी आदम व नसित औलादहू, के आदम अलैहि सलाम भी भूल गए थे और उनकी औलाद भी भूल जाया करेगी। इस बिना पर कुछ लोग इस अहद को भूल जाते हैं, तो मैं और आप क्या करें। इसीलिए इस कुरान का मुताला करें और इस गफलत और भूल से बाहर आए और इस अहद की पासदारी करें जो मैंने और आपने अल्लाह ताला से लिया। फिर आगे देखिए, आगे उस शख्स का वाकया बयान किया जा रहा है जिसको हमने इलम के जेवर से आरास्ता फरमाया था, मगर उसने क्या किया, उस जेवर को उतार फेंका और शैतान की इत्तेबा करते हुए गुमराह लोगों में शुमार हुआ। ये किस शख्स का वाकया है, कहाँ का रहने वाला है, इसका नाम क्या है? तो अल्हम्दुलिल्लाह, जिसे कहा जाए कुरान मजीद और अहदीस की मुकदस दस्तावेजात से इसका पता नहीं चलता, लेकिन बाज़ोका जिसे कहा जाए बनी इसराइल की जो रवायात है उसमें इसके मुख्तलिफ नाम आते हैं। कहा जाता है ये
शख्स जिसका नाम बलअन बिन बकूर या उमैया बिन सलत था। ये यहूदियों का बड़ा आलिम था, लेकिन इंतहाई जमीर फरोश होने की वजह से फतवा फरोश और दीन को एक पेशा और दिखावे के तौर पर इस्तेमाल करता था। तो इससे मुराद कोई शख्स हो, कोई भी शख्स हो सकता है ना। तो एक किरदार की बेसिकली मेरे और आपके सामने निशानदेही की जा रही है कि जिसको अल्लाह ताला ने इल्म की दौलत से माला माल किया, मगर उसने क्या किया, मनसब के हुसूल, दुनिया की लालच, जाती शोहरत और शख्सी एहतराम के लिए इस्तेमाल किया, जो सरासर शैतान की पैरवी का रास्ता है। और शैतान इंसान को गुमराह करके छोड़ता है। और इस नाम जिसे कहा निहाद आलिम के साथ भी यही कुछ हुआ, और वो बिलाकर गुमराहों में शामिल हुआ। तो मैं और आप यहाँ रुक कर सोचें कि देखिए, अल्लाह ताला ने इसको इल्म व शर्फ अदा किया था, लेकिन बदबख्त ने अपने इल्म को दुनिया के, जिसे कहा जाए एवज, दुनिया के माल, दुनिया के चंद संगरेजों के एवज फरोख कर दिया। इस किस्से से हमें ये इब्रत हासिल होती है कि अमल और आला इखलाक के बगैर खाली, जिसे कहा जाए इल्म, के यहाँ किसी काम का नहीं। यानी अगर आपका इल्म वो अमल में नहीं ढला, आला अखलाक के अंदर नहीं ढला, तो वो किसी काम का नहीं है ना। जैसे कि किसी अरब के शायर ने क्या खूब कहा है, अगर तकवा के बगैर इल्म में कोई शर्फ कमाल होता, तो अल्लाह की मखलूक में से इबलीस सबसे ज्यादा मुअज्जज होता ना। आप देखिए कितना इबादत में आके था, लेकिन तकवे से खाली था। तो यहाँ मेरे और आपके लिए सीखने की बात है कि अल्लाह अगर मुझे और आपको दीन की बुलंदी दे, दीन का इल्म दे, इल्म की दौलत से माला माल करे, ऐसे मौके पर कभी दुनिया के मनसब को ना चाहिए, दुनिया की लालच को ना चाहिए, जाती शोहरत को ना चाहिए, बल्कि मजीद इस इल्म के जरिए आजजी चाहिए, अल्लाह के बंदे बनना सीखे। और वो उसी वक्त होगा जब मैं और आप इस इल्म को तकवे के साथ लेंगे, अमल की शक्ल में कैश कराएंगे और अपने अखलाक को बुलंद बनाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको ऐसी कैरेक्टर से बचा ले, अल्लाहुम्मा आमीन। याद रखिए, जब मैं और आप ख्वाहिशात की पैरवी करते हैं ना, तो फिर शैतान हमारे पीछे लग जाता है। इसीलिए कहा कि वो शख्स ऐसी पस्ती में गिरा कि हिर्स और लालच में कुत्ते की सतह पर पहुंच गया। अल्लाह ताला हम सबको बचा ले कि इंसान इस कदर लालच में आ जाए कि कुत्ते की तरह अपनी राल टपकाता रहे। अल्लाह ताला हम सबको बचा ले कि सिर्फ दुनिया की हवस, दुनिया के फायदे, दुनिया का स्टेटस, दुनिया का मनसब। अल्लाह ताला हम सबको ख्वाहिशात की पैरवी और शैतान के हमलों से महफूज फरमा ले। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊजुबिका मिन मुनकरातिल अखलाक वल आमाल वल अहवा वल अदवा। अल्लाहुम्मा आमीन। अब आगे से खबरदार किया जा रहा है कि क्या कुफार जो है बेसिकली चौपाहों की तरह है, क्योंकि वो अपने दिल व दिमाग, आंख और कानों से फायदा नहीं उठाते। इसका नतीजा ये निकलता है कि वो ईमान से महरूम हो जाते हैं ना। तो ये इस आयत में बता दिया गया कि इंसान और जिनों की अक्सरियत जहन्नुम में जाने की रविश इख्तियार किए हुए, क्यों? इसलिए कि इनके दिल मुड़ताए, निगाहें इबरत हासिल करने से कासिर हैं, कान हक सुनकर उस हक को कबूल करने से महरूम है। कोई नसीहत, कोई आफत, कोई हादसा उन्हें इस्लाही अमल पर आमादा ही नहीं करता। इसलिए काफिर लोग जानवर की तरह है, बल्कि जानवरों से भी बदतर है। अल्लाह ताला ने मुझे और आपको भी जिसे कहा जाए दिल दिया है ना, दिमाग दिया है, आंख दी है, कान दी है, ये फैकल्टीज हैं, ये टूल्स हैं जिनके जरिए से हिदायत अंदर जाती है। और अगर इसको कोई सही इस्तेमाल ना करे, तो दरअसल ये नेमत की नाशुक्री है। और फिर इंसान क्या करता है, फिर ये इंसान जब इनको सही इस्तेमाल नहीं करता, तो दरअसल ईमान से महरूम रह जाता है। तो जो लोग अकल और दिमाग को दीन के लिए इस्तेमाल नहीं करते, वो दीवाने हैं, वो आयात इलाहिया नहीं सुनते, वो बहरे हैं। और जो उन्हें नजरे बसीरत से नहीं देखते, वो अंधे हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको ऐसा अंधा होने से बचाए। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन शर्री नफ्सी व मिन शर्री समय व मिन शर्री बसरी व मिन शर्री लिसानी व मिन शर्री मनी। इस दुआ को पढ़ा कीजिए मुसलसल हर तरह के शर से ना। अब एक बता दिया गया कि आगे बताया जा रहा है कि गफलत से निकलने के लिए तुम क्या करो, अल्लाह को याद रखो। इसलिए कहा हिदायत दी कि अल्लाह को पुकारो उसकी मुबारक नामों के साथ। अल्लाह के मुबारक नाम सिर्फ वही हैं जो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद और अहदीस नबवी में बयान कर दिए। इन अस्मा के सिवा कोई और नाम अल्लाह की तरफ मंसूब करना या अल्लाह के खुसूसी इख्तियार जाहिर करने वाले नाम जैसे जैसे असमद है या अर रहमान किसी और की तरफ मंसूब करना, या अल्लाह के नामों को जादू वगैरह के लिए इस्तेमाल करना, या अल्लाह की जिसे कहा जाए मतलब जैसे अल्लाह की जो दो सिफात है ना, अल गफ्फार और अल कहार, में से किसी एक को जिसे कहा जाए मतलब किसी की तरफ मंसूब करना, ऐसे करने वालों से, ऐसी चीजों से मना किया गया।
मुराद ये है कि जो अल्लाह ताला की सिफत है ना, अल्लाह ताला की जो अलगफार और अलकहार, इनमें से किसी सिर्फ एक ही शान को सामने रखना नाजायज है। यानी अगर आप सिर्फ अलकहार को मेंशन करें लेकिन अलगफार को नहीं, तो ये दुरुस्त नहीं है। ऐसा करने वालों से मेल जोल की ममानत इस आयत में बता दी गई है। तो मैं और आप भी क्या करें, अल्लाह को खूब खूब जिसे काजस के नामों से पुकारें और अल्लाह की तरफ रुजू करें, या हय्यू या क्यूम बिरहमती का नस्तगीस अस्लिह शानी कुल्ला वला तकिलनी इला नफसी तरफत आईन। अब आगे देखिए बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला कुफार को उस दुनिया में मोहलत देता चला जाता है। यहाँ जो दुनिया है ना, इस दुनिया में मोहलत मिलती जा रही है, यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा आता है कि उन्हें अचानक पकड़ लेता है। और मोहलत के वक्फे की वजह से बाज़ औक़ात इंसान धोखा खा जाता है और गुनाहों पर मजीद जरी हो जाता है। याद रखिए, अगर अल्लाह की नाफरमानी के बावजूद आपके पास नियमतों की फरावानी है, तो ये अल्लाह की तरफ से इस्तेदराज है, ये अल्लाह की तरफ से एक तरह की मोहलत है, ढील है। लेकिन इसके बाद अगर पकड़ आएगी ना, तो फिर उसकी पकड़ से कोई भी नहीं छुड़ा सकेगा। तो इससे पहले कि नाफरमानी करते जाए और अल्लाह की नेमतें बरसती जाए, तो समझ लीजिए कि अल्लाह की पकड़ अब आने वाली है। ये मोहलत मिली, ये ढील है। और बाज़ औक़ात इंसान इस ढील को समझता है कि ये अल्लाह की ब्लेसिंग है। नहीं, इंसान बाज़ औक़ात इसकी वजह से धोखा खा जाता है और गुनाहों पर दिलेर हो जाता है, जड़ी हो जाता है, मजीद गुनाह पे गुनाह करता जाता है। तो अल्लाह की तरफ रुजू करिए इससे पहले कि अल्लाह की ढील और अल्लाह की मोहलत खत्म हो। इसीलिए बताया कि कयामत का जो मुअय्यन इल्म है किसी को भी नहीं है। अल्लाह के नबी को हुक्म दिया कि आप लोगों के सामने अपनी आजजी व बेबसी का इतराफ कीजिए और फरमा दीजिए कि कयामत के वाकई होने का इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को है। मैं गैब के हकायक से वाकिफ नहीं हूँ और ना ही मैं अपनी जात के नफा नुकसान का इख्तियार रखता हूँ। अगर ऐसा होता तो मैं तो कसरत से भलाइयाँ हासिल कर लेता और मुझे कोई तकलीफ ना पहुंचती। मैं अल्लाह का रसूल हूँ और लोगों को नेक अमाल पर बशारत और बुरे अमाल पर दर्दनाक अजाब से खबरदार करने आया हूँ। तो मेरा और आपका काम भी क्या है, हम में से अक्सर लोग समझते हैं ना, नेक लोगों के साथ अपनी एसोसिएशन ले लेते हैं कि ये तो बहुत बाबरकत है। नहीं, इंसान ऐसा कुछ नफा नुकसान का मालिक नहीं है। जो नफा आपको किसी से मिलना है वो अल्लाह के इज़्ज़त से, जो नुकसान आपको किसी के जरिए पहुंचना है वो अल्लाह के इज़्ज़त से। अगर ऐसा होता है तो अल्लाह के नबी कसरत से भलाइयाँ नहीं ले लेते, फिर आप पर इतनी आजमाइश इतनी तकलीफें क्यों आती, क्यों आई? ताइफ में देखिए जिसे कहा जा आमुल हुजन का साल देखिए। तो असल बात यह कि मैं और आप ये देखें कि जैसे अल्लाह के नबी रसूल थे ना, नेक अमाल पर बशारत बुरे अमाल पर दर्दनाक अजाब की खबर देते, तो मैं भी आप और आप यही काम करें, लोगों को जैसे कहा जाए वाज़ो नसीहत करें और बताएं। फिर आगे बता दिया कि इंसान अल्लाह से बड़ी आजिज़ से औलाद के लिए दुआ करता है और जब अल्लाह उसे सही व सालम औलाद दे देता है, तो अब वो नाशुक्री करता और शक करते हुए औलाद की यानी औलाद की अता को दूसरे हस्तियों की तरफ मंसूब कर देता है। किस कदर ना शुक्रिया ना कि औलाद तो अल्लाह ताला दे और इंसान उसको दूसरे हस्तियों की तरफ मंसूब करते हैं। और यही लोगों का हाल होता है कि लोग मुख्तलिफ दरगाहों पे मुख्तलिफ जैसे कहा जाए मज़ारों पर जाते हैं और उनके तुफैल से मांगते हैं, और जब अल्लाह ताला उनके अकीदे के मुताबिक उनको वो चीज़ अता कर देता है, तो बाद में वो अल्लाह दित्ता मौला दित्ता नाम ही रख देते हैं। अल्लाह ताला इस तरह के शिरकाना अमल से हम सबको महफूज रखे। अल्लाह अल्लाह रबी ला उशरिकु बिही शैआ अल्लाहुम्मा आमीन। अब आगे देखिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला इखलाकानी करीमाना अख्तियार करने का हुक्म दे रहे हैं ना, उज़िल अफ़ु व अमुर बिल उर्फ़ व आरिद अनिल जाहिलीन। कितनी खूबसूरत आयत है ना, आप दरगुजर इख्तियार करें, नेक काम कर, नेक काम की तालीम दे और जाहिलों से किनारा कश हो जाए। तो यहाँ पे बेसिकली अल्लाह के नबी को इखलाकानी जो इखलाक़ी करीमाना है ना, वो इख्तियार करने का हुक्म दिया है कि आप उफ़ू इख्तियार करें, नेक काम करने का हुक्म दे और जाहिलों से किनारा कर ले। अब देखिए इस मुख्तसर आयत में वो आला इखलाक आ गए जिन्हें इख्तियार करने की इस्लाम मुझे और आपको दावत देता है, और उन बुरे इखलाक से बचने की तलकीन भी आ गई जिनसे बचना एक नेक इंसान के लिए बहुत जरूरी है। आप देखिए कि कुफारे मक्का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितना ज्यादा तंज व तशद्दुद किया करते थे ना, तो अल्लाह ताला ने बता दिया कि अल्लाह के नबी को कि कुफार के तंज व तशद्दुद के जवाब में आप क्या कीजिए, वो दरगुजर की तलकीन की गई। हाँ, अगर कभी शैतान मुश्ताइल कर ही दे तो उसके मुकाबले में फौरन क्या कीजिए, अल्लाह की पना तलब करनी चाहिए। आप देखिए कि यहाँ बता दिया गया कि बुराई का जवाब किससे देना,
अच्छाई से दिया जाए, ताकि मुखालिफिन जो आपके अगेंस्ट हैं, जो आपके खिलाफ प्लॉटिंग करें, उनके दिल नरम हो और इस्लाम कबूल करने के लिए आमादा हो जाए। शयातीन मुसलसल उकसाते रहते हैं ना, ताकि मुखालफत के रद्द अमल के तौर पर अहले हक इकदाम करें और उससे दुश्मनी की आग मजीद भड़के। अलबत्ता अहले हक हरदम क्या करते हैं, शैतान के वारों के हवाले से अलर्ट रहते हैं और अल्लाह की हिदायत को याद रखते हैं। आप देखिए कि कुछ लोग होते हैं ना, आपकी नेकियों के पीछे लगे रहते हैं और नहीं चाहते, उनको आपकी नेकियां पसंद नहीं आती। ऐसे मौके पर आप भी टिट फॉर टैट करें, नहीं आपको बस तलकीन कर दी इस आयत के जरिए कि आप उनके जवाब में उहू दरगुजर से काम लें। आपको वो हदीस याद है, सलमान बिन सर रदी अल्लाह अनु बयान करते हैं, दो आदमियों ने अल्लाह के नबी की मौजूदगी में बाहम गाली गलौज की और हम आपके मजलिस में बैठे हुए थे। इन दोनों में से एक शदीद गुस्से में था और दूसरे को बुरा भला कह रहा था, जिसकी वजह से उसका चेहरा सुर्ख था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं ऐसी बात जानता हूँ, अगर वो उसे कह दे तो उससे उसका गुस्सा जाता रहेगा। वो कहे, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं अल्लाह की पनाह में पनाह मांगता हूँ शैतान ही मर्दों से। सहाबा ने इस शख्स से कहा कि तुम अल्लाह के नबी का फरमान नहीं सुनते। उस शख्स ने कहा, मैं पागल तो नहीं हूँ। अब देखिए, गुस्से के वक्त इंसान को याद भी नहीं रहता कि कौन क्या बात कह रहा है। तो याद रखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आपने फरमाया, आसानियाँ पैदा करो, मुश्किल पैदा ना करो, लोगों को खुशखबरी दो और मुतनफे ना करो। तो मैं और आप क्या करें, मैं और आप जिसे कहा जाए, जब हमारे साथ पे बुरा सलूक करें, हम पर तशद्दुद करें, हम पर इल्जाम लगाएं, तो ऐसे मौके पर हम क्या करें, हम उफो दरगुजर से काम लें और लोगों को माफ कर दें। आपको वो हदीस याद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना, तुम इसे किसी एक के पास शैतान आता और कहता है कि फलां चीज किसने पैदा की, फलां चीज किसने पैदा की, यहाँ तक कि वो कहता है तेरे रब को किसने पैदा किया। जब कोई इस ख्याल को पहुंचे तो उसे चाहिए कि अल्लाह की पनाह और उससे पास आए। तो मैं और आपका क्या करें, झगड़े और मुखालफत में हौसले से काम लें, दरगुजर से काम लें, बुरे ख्याल आने पर शैतान से अल्लाह की पनाह चाहिए। यानी मुराद है कि अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए शैतान के वसवसों से, उसकी उकसाहटों से। अल्लाह सुबहान बताला मुझे और आपको इन अहकाम पर अमल करने वाला बना दे। इसीलिए देखिए कि सूरह आराफ की जो इब्तदा की आयात थी, उसमें कुरान की अजमत के बयान से हुई थी और उसका जो इख्तिताम है, वो भी कुरान की ताज़ीम, अदब व एहतराम के बयान पर हुआ। और फरमाया कि जब कुरान पढ़ा जाए तो उसे तवज्जो से सुनो, खामोश रहो, क्यों, ताकि तुम पर रहम किया जाए। जब कोई शख्स कुरान की अजमत को मलहूज रखते हुए तवज्जो से सुनता है, याद रखिए, और उसकी आयात पर गौर व तदब्बुर करता है, तो उसका दिल मुतासर होता है, जिस्म के अंदर रोंगटे खड़े हो जाते हैं और आंखों से आंसू रवा हो जाते हैं। मैं और आप अपनी कैफियत को चेक करें कि क्या कुरान की आयात पढ़ने के बाद मैं इस तरह से गौर फिक्र करके मेरी हालत ऐसी महसूस होती है। तो याद रखिए, जब भी कुरान की तिलावत की जा रही हो, तवज्जो से सुनना है, खामोशी से सुनना है, ताकि अल्लाह की रहमत हमारे पास आए। हाँ, अगर कुरान की समाअत के आदाब पर उसी वक्त आप अमल करेंगे जब कुरान सुनाने की नीयत से तलावत की जा रही है, लेकिन अगर आप वैसे ही सुनाने की नीयत से नहीं है तो ठीक है, इंशाल्लाह आप वैसे ही सुन रहे हैं, लेकिन अगर आपकी वो नीयत नहीं कि आप उस पर गौर व फिक्र या तदब्बुर के लिए बैठे हैं, तो ठीक है, फिर अलग है। तो कहने का मकसद है, मैं और आप अल्लाह की रहमत लेना चाहते हैं, तो पूरी तवज्जो के साथ गौर से, खामोशी से आयात पर गौर व फिक्र करें और अपने दिल के अंदर उतारें, ताकि दिल की कैफियत बदले। इसीलिए आखिर में बता दिया कि अल्लाह के जिक्र के आदाब क्या हैं, कि इन आयात में बताया कि अल्लाह का जिक्र करते रहो, और उसके हवाले से बता दिया कि जिक्र दिल ही दिल में या हल्की आवाज से किया जाए और आवाज को ज्यादा बुलंद ना किया जाए। फिर ये कि जिक्र के इंसान पर रिक्कत और अल्लाह का खौफ तारी हो। हम अक्सर जिक्र तो करते हैं, लेकिन बहुत लाशौरी तौर पर करते हैं ना, जैसे सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, या सुभान अल्लाह व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। कभी ये कलिमात पढ़ने के बाद हम पर रिक्कत आती है, अल्लाह का खौफ तारी होता है। तो देखिए अपने इंशाअल्लाह जिक्र को, फिर यह कि सुबह शाम अल्लाह का जिक्र किया जाए, और इसके लिए सुबह शाम के अज़कार हैं, फिर अल्लाह की याद से कभी भी गफलत ना बढ़ती जाए। इसीलिए फरमाया, जो अल्लाह के मुकर्रर फरिश्ते हैं, वो बड़ी आजजी के साथ अल्लाह की इबादत करते हैं और हर वक्त उसकी तस्बीह करते हैं और उसके सामने सजदा रेज होते हैं। तो मैं और आप भी क्या करें, खूब खूब अपने रब की तस्बीह करें, उसके सामने सजदा रेज होना,
मैं और आप इस रमजान के महीने में खूब खूब अल्लाह के आगे सजदा करें ना। आपको वो हदीस याद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इब्ने आदम सजदे की आयत पढ़ता है और सजदा करता तो शैतान रोते हुए अलहदा हो जाता है और कहता है मेरी बर्बादी, इब्ने आदम को सजदे का हुक्म मिला, उसने सजदा किया और उसके लिए जन्नत है, और मुझे हुक्म मिला तो मैंने इनकार किया और मेरे लिए दोजख है। इल्म तो था इसके पास लेकिन तकवा नहीं था ना। तो तकवे के साथ इल्म फायदा देता है। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि मैं और आप खूब रमजान की रातों में अल्लाह के आगे झुकने वाले बने। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे दे। इंशाल्लाह सूरह अल अनफाल की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल अनफाल मदनी सूरत है, इसमें 75 आयात हैं, 10 रुकू हैं। दूसरी मदनी सूरतों की तरह इसमें भी शरई अहकाम के बयान को खसूसी अहमियत दी गई है। खास कर देखिए जिहाद फी सबीलिल्लाह का टॉपिक इसमें बहुत प्रोमिनेंट है। ये सूरत जो है गज़वा बदर के बाद नाजिल हुई, जो कि तारीख इस्लाम में होने वाले गजबात की बुनियाद और इब्तिदा थी, यानी गजवा बदर जिससे गजबात का सिलसिला शुरू हुआ था। और इस गजबे में अल्लाह की नुसरत जिसे कहा जाए आंखों से देखी जा सकती थी, यानी मुशाहिदा अपनी आंखों से लोग कर रहे थे। और एक छोटे से लश्कर ने अपने से कई गुना बड़े लश्कर को जिल्लत-आमेज़ शिकस्त से दो चार किया। और इस सूरत की इब्तिदा माल गनीमत का हुक्म बयान करने से हुई, क्योंकि इसकी तकसीम के बारे में मुसलमानों में क्या हुआ था कि बाहम इख्तलाफ हो गया था। तो फिर अल्लाह ताला ने सूरह अनफाल को माल गनीमत के हवाले से ये आयत को नाजिल कर दिया और बता दिया कि आगे इंशाल्लाह आएगा कि कैसे कैसे माल की तकसीम की जाए। उसके बाद देखिए सच्चे मोमिनों की 5 सिफात बयान की गई है ना। पहली सिफत ये है कि जब उनके सामने अल्लाह ताला का जिक्र किसी भी हैसियत से आता है तो अजमत व हैबत बारी ताला के तसव्वुर से उन पर रूह तारी हो जाता है और मारे खौफ के उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि हमसे अल्लाह की नाफरमानी हो गई और हम उसकी गिरफ्त में आ जाएं। आप में से कोई इस तरह से अल्लाह की खशियत को महसूस करता है? नहीं तो अल्लाह ताला से दुआ मांगा कीजिए, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफा व मिन क़ल्बिन ला यख्शा व मिन नफ्सिन ला तशबा व मिन दावतिन ला युस्तजाबु लहा। इनकी दूसरी सिफत ये कि जब उनके सामने कुरान करीम की तिलावत होती तो उनके ईमान व यकीन में इजाफा हो जाता और उनके दिलों को सुकून और इत्मीनान हासिल होता। अल्लाह अकबर, देखिए मोमिन का ईमान घटता बढ़ता रहता है ना। आप जितने नेक लोगों के साथ बैठेंगे आपका ईमान बढ़ेगा। आप ऐसे ही जैसे कहा जाए ऐसे लोगों के साथ बैठेंगे कि जो कि ईमान में लो है तो आपका ईमान घटेगा। फिर बता दिया कि तीसरी सिफत ये कि वो हर हाल में अपने रब पर भरोसा करते हैं, गैर अल्लाह से कोई उम्मीद नहीं रखते, ना उनसे डरते हैं और ना गैर अल्लाह के हवाले अपने मामला करते हैं। और इनकी चौथी सिफत है कि वो अपनी फर्ज नमाजों में अव्वल वक्त में तमाम अरकान वाजिबात का लिहाज करते हुए उसे अदा करते हैं। और उनकी पांचवी सिफत ये कि वो अल्लाह की दी हुई रोजी में से उसके राह में खर्च करते हैं। अल्लाह करे ये सिफात हमारे अंदर आ जाए। मोमिनों के अंदर ये सिफात होंगी तो अल्लाह ताला ने बता दिया, उन्हें सर्टिफिकेट दे दिया कि इनके ईमान में तो कोई शुबा कोई भी किसी किस्म का कोई शुबा नहीं, कोई शक नहीं, और जन्नत में उन्हें बुलंद दर्जात मिलेंगे और अल्लाह उनके गुनाहों को माफ कर देगा और जन्नत में उन्हें मुख्तलिफ तरह की नेमतें मिलेंगी। अल्लाह ताला हम सबको इन नेमतों से फैजयाब होने वाला बना दे, अल्लाहुम्मा आमीन। अब बाकी देखिए कि सूरह अनफाल की एक काबिले जिक्र खसूसियत ये है कि इसमें अल्लाह ताला ने मोमिनों को 6 बार या अय्युहल्लज़ीना आमनू के मोहब्बत आमीज अल्फाज से खिताब फरमा कर उन्हें ऐसे उसूल बताए हैं जिन पर अमल पैरा होकर वो मैदान जिहाद में कामयाबी के झंडे गाड़ सकते हैं। तो मैं और आप भी खामोशी से जिसे कहा जाए इन उसूल को देखेंगे जो जिस पर वाकई मैं और आप अमल पैरा होकर कामयाबी के झंडे गाड़ सकते हैं। पहला खिताब सूरह आयत नंबर 15 में जिसमें फरमाया, ए ईमान वालों जब तुम मैदान जंग में काफिरों से टकराओ तो उनसे पीठ मत फेरो। आपको वो हदीस याद है ना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 7 हलाक कर देने वाली चीज़ों से बचो। सहाबा ने पूछा क्या ए अल्लाह के रसूल वो कौन सी? आपने फरमाया अल्लाह के साथ शर्क करना, जादू करना, किसी को नाजायज कत्ल करना, सूद खाना, यतीम का माल हड़प करना, लड़ाई के दिन मैदान से भागना, मासूम और बेगुनाह औरतों पर इल्ज़ाम लगाना। तो लड़ाई के दिन पीठ फेर कर भागना कबीरा गुनाह है, अल्लाह ताला हम सबको बचाए। फिर देखिए दूसरा खिताब आयत नंबर 20 में है जिसमें बताया, ए ईमान अल्लाह और उसके रसूल की हुक्म की अताअत करो और उससे सुनकर इरास ना करो।
तो क्या बात पता चली कि अब मुसलमानों को हर हाल में, हम सबको हर हाल में अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करनी चाहिए, और अल्लाह और उसके रसूल की बात सुनने के बाद इस पर अमल ना करना जानवरों का तर्ज हयात है, उनकी तरह की जिंदगी है। अल्लाह ताला मुझे और आपको बचाए। इसीलिए फिर आगे बता दिया, तीसरा खिताब आयत नंबर 23 में है, क्या ए ईमान वालो अल्लाह और रसूल का हुक्म मानो जब वो तुम्हें ऐसे काम की तरफ बुलाएं जिसमें तुम्हारी जिंदगी है। क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जब तुम्हें अल्लाह का रसूल बुलाए तो तुम उसकी तरफ दौड़ते भी आओ, यही तुम्हारा जिंदा और अकलमंद होने का सबूत है। अल्लाह ताला बंदे और इसके दिल के दरमियान हायल हो जाता है। अल्लाह के बंदे और उसके दिल के दरमियान हायल होने का मतलब ये नहीं कि बंदा हिदायत तलब करना चाहे लेकिन अल्लाह बंदे और हिदायत के दरमियान हायल हो गया। इसका मफहूम ये है कि कोई शख्स हिदायत से इरादतन इनहिराफ करे तो फिर अल्लाह ताला उसके इरादे के मुताबिक उसको हिदायत की तरफ नहीं आने देता। क्यों? क्योंकि हिदायत खैर है, और खैर उन लोगों को हासिल होती है जो उसकी तलब करते हैं, जो उसके लिए कोशिश करते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने ये फरमाते हुए सुना कि आदम की औलाद के दिल अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान है, जो एक ही दिल की तरह है। अल्लाह ताला उन्हें जिस तरह चाहता है फेरता रहता है। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत से सरफराज करते। اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آپ کو یاد ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے یہ دعا مانگا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی على دينك. اس کو لازم پکڑ لیجیے، کثرت سے اس کو جسے کہا جائے کرتے جائیے دعا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے نا اس کو دین کی سمجھ دیتا ہے، اس کو جسے کہا جائے ہدایت دیتا، جو ہدایت کا طالب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ضرور ہدایت دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جبرن کسی کو ہدایت کی طرف ہدایت نہیں دیتا، لیکن جو اسے اعراض کرتا ہے پھر ہدایت سے جسے کہا جائے وہ اس کو ہدایت نہیں ملتی۔ پھر آگے آیت آگے دیکھیے، آیت نمبر 27 میں آتا ہے، اے ایمان والو اللہ اور رسول سے خیانت نہ کرو اور آپس کی امانتوں میں جان بوجھ کر خیانت نہ کرو۔ تو کیا بات پتہ چلی، اللہ اور اس کے رسول کے احکام پر عمل نہ کرنا خیانت کے مترادف ہے، امانت میں خیانت کرنا یہ بھی جائز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو امانتوں کا پاس کرنے والا بنا دے۔ اور پانچواں خطاب آیت 29 میں، اے ایمان والو اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو گے تو وہ تمہیں فرقان عطا کر دے گا، تمہاری گناہ تم سے دور کر دے گا، تمہیں بخش دے گا، اور اللہ بڑا فضل والا ہے۔ خاص کر دیکھیے تقوی کی بات کی گئی نا، کہ تقوی کا مفہوم یہ ہے کہ آدمی گناہوں سے ہر ممکن بچنے کی کوشش کرے اور شریعت کے ضابطوں پر عمل پیرا رہے۔ یہی اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا مقصد ہے کہ انسان جلوت میں خلوت میں اللہ سے تقوی اختیار کرے، اللہ تعالیٰ تقوی کو اس کے لیے فرقان بنا دے گا، پھر انسان صحیح معنوں میں جیسے کہا جائے حق اور باطل میں تمیز کر سکے گا، سچ اور جھوٹ میں تمیز کر سکے گا، غلط اور صحیح میں امتیاز کر سکے گا نا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا تقوی دے دے۔ روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، باہم حسد نہ کرو، ایک دوسرے پر بولی نہ بڑھاؤ، اور بغض نہ کرو، اور قطع تعلقی نہ کرو، تم میں سے کوئی دوسرے کے سودے پر تجارت نہ کرے۔ اللہ کے بندو بھائی بھائی بن جاؤ، مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، وہ اپنے بھائی پر ظلم نہ اپنے بھائی پر ظلم کرتا ہے، نہ اسے ذلیل کرتا ہے، نہ اسے اخیر سمجھتا ہے۔ تقویٰ اسی جگہ پر ہے۔ آپ نے اپنے سینے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے تین طرفہ فرمایا، التقویٰ ہاہنا تقویٰ ہاہنا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جسے کہا جائے تقویٰ عطا کر دے۔ تو کرنے کا کام کیا ہے کہ ہر حال میں اللہ کا تقویٰ اختیار کرنا ہے، اور اللہ کا خوف ایک مسلمان کے لیے حق اور باطل کا معیار بنتا ہے۔ اور تیسری بات، انشاءاللہ تقویٰ اختیار کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخشش کا وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کر دے گا، اور اللہ بڑی فضل و کرم والا ہے۔ اسی لیے پھر دیکھیے چھٹا خطاب آگے فرما دیا، جو کہ انشاءاللہ آپ 10ویں پارے میں دیکھیں گے، اے ایمان والو جب کسی جماعت سے تمہارا مقابلہ ہو تو ثابت قدم رہو اور اللہ کو بہت یاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، اور اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر چلو اور آپس میں جھگڑا نہ کرو ورنہ تم بزدل ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، اور صبر سے کام لو کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اب یہ دیکھیے کہ ان آیات میں جن باتوں کا حکم دیا گیا ہے ان پر عمل پیرا ہو کر، اور جن باتوں سے منع کیا گیا ہے ان سے باز آ کر، مسلمان یقیناً دنیا کی سب سے مضبوط اور طاقتور قوم بن سکتے ہیں۔ ایسی جماعت کبھی شکست سے دوچار نہیں ہو سکتی جو دشمن کے مقابلے میں ثابت قدم رہے، جو اللہ اور رسول کے احکامات کی اطاعت کرنے والی ہو، جو ایسی دعوت پر لبیک کہنے والی ہو جس میں دلوں کی زندگی ہو اور عزت و سعادت کا راز پوشیدہ ہو، جو نہ دین میں خیانت کرتی ہو نہ دنیاوی حقوق
में कयानत का इरतिकाब करती है, सबसे बढ़कर यही कि वो खौफ खुदा और तकवा की सिफत से जिसे कहा जाए बहरामंद होती है। मुराद है कि वो तकवा उसके अंदर मौजूद होता है, वो उससे मुतसफ होती है। और आखिरी बात ये बता दी कि वो गोला बारूद की बारिश में भी अल्लाह का जिक्र करती है, यानी जंग भी होती है ना उस वक्त भी वो अल्लाह का जिक्र करती है। उसका कलमा एक हो, उसकी सफ़ों में कामिल इत्तेहाद हो, वो नफसानी और गुरूही तनाजात और इख्तलाफात में मुबतला नहीं होती। सोचिए जिस जमात में इतनी सिफात पाई जाए वो कभी शिकस्त खा सकती है? नहीं, यकीनन वो फतह से हमेशा हमकिनार होगी, अगर चाहे उसका मुकाबला पहाड़ों से ही क्यों ना हो। अल्लाह ताला हमें ऐसी मजबूती दे दे, ऐसी हमारे सफ़ों में इत्तेहाद पैदा कर दे कि हम नफसानी और गुरूही तनाजात और इख्तलाफात से बाहर निकल कर एक उम्मत के तौर पर काम करें और नबी की उम्मत होने का सबूत दें। और आखिर में बता दिया कि दीन का मगलूब होना फितना है। ऐ मुसलमानों, इन मुशरिकीन मक्का से उस वक्त तक जंग करते रहो जब तक दीन यानी अल्लाह की बड़ाई का निज़ाम गालिब ना हो जाए और फितना बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए। गोया ऐसा दौर फितना है जिसमें अल्लाह का दीन गालिब ना हो। आज हम भी ऐसे ही फितने से दो चार है ना, कि मुशरिकीन को भी एक बार फिर दावत दी गई कि अल्लाह के दीन की मुखालफत से बाज आओ, अगर तुमने अपनी रविश ना छोड़ी तो अहले हक का हामी व नासर कौन होता है? अल्लाह है। और वो कितना खूबसूरत हामी है और क्या खूब नुसरत करने वाला है यानी मदद करने वाला है। अल्लाह सुबहाना व तआला हम सब का हामी व नासिर हो जाए। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील, नि'मल मौला व नि'मन नसीर। रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। सुबहान रब्बिका रब्बिल عزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا كثيرا، بارك الله فيك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. चलिए आप सब अपने लिए दुआ कर लीजिए। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मुझे उम्मीद है कि आपने अपने लिए दुआ कर ली होगी। अल्लाह ताला हम जो भी दुआएं मांगे ज्यूरिंग ये खुलासे कुरान के दरमियान या वैसे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला हम सब की तमाम जायज़ हाजात को पूरा कर दे। अब आपकी बारी है, मुझे उम्मीद है कि आज का जो हमारा खुलासे कुरान है, ऑल ऑफ द कुरान है, इससे इंशाल्लाह आपको फ़ायदा हुआ होगा ना। ठीक है, सिस्टर अफशा का हैंड रेज है, प्लीज़ सिस्टर अफशा आप माइक ले लीजिए। जज़ाकअल्लाह खैर, बारकअल्लाह फ़ीक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुशबादमा आज की आयतें वाकई में बहुत जबरदस्त रिमाइंडर थी कि हमारी जो हमारा जो लाइफ स्टाइल है ना, कुरान पढ़ने के बाद उसको समझने के बाद अगर फिर भी वो अमल में नहीं आ रहा ना, तो फिर बहुत डर की बात है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क में हम काफी ब्लेस्ड हैं कि हमारे बच्चों स्कूलों में ही ना सोचने की तरगीब दी गई है। बस वो हमारा होना चाहिए कि हम उनकी सोच को किस तरह से किस तरफ लगा दें, दुनिया में लगा दें या उस दीन में लगा दें ना। तो यहाँ बच्चों को गौर फिक्र करना सिखाया जाता है, वो कितने सवाल हैं और हर चीज को सोचते हैं और फिर जब वो उसको अपनाते हैं ना तो वो पूरे दिल से अपनाते हैं। ये चीज हम में नहीं थी, हम सुने पे चलने वाले लोगों में से थे। बड़ा ने कह दिया ऐसा करते हैं तो अच्छा ऐसा करते हैं, और उन्होंने कहा ये नहीं करना तो हम नहीं करते, हम कभी सवाल नहीं करते थे। अब बच्चे सवाल करते हैं तो हम कहते हैं क्यों इतना सवाल करते हैं, लेकिन मुझे लगता है इससे हम फायदा उठा सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अगर हम उन्हें दीन की तालीम छोटी उम्र से देते हैं ना तो उनमें आप चेंज महसूस करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मैं महसूस करती हूँ। और फिर वो आपके साथी बन जाते हैं बुरे कामों से रुकने में, वो आपकी मददगार बन जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि हम लोगों के कहने में आ जाते हैं, लेकिन बच्चे माशाल्लाह जब वो कोई चीज अपनाते हैं ना तो वो फिर हमें क्वेश्चन करते हैं, मामा हमने तो ये पढ़ा था ये ऐसा नहीं है तो आप ऐसा क्यों कर रही हैं, और ये लोग कर रहे हैं लेकिन हम क्यों करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो आपकी एक सपोर्ट बन जाते हैं और आप एक नया माशरा नया माहौल तैयार करना मददगार होते हैं।
भारत और इसी का। तरह से जैसे शादियों में नहीं, अभी आप बता रही थी, ये एक दफा के इनकार की बात होती है, एक दफा मना करने में झिझक होती है, लेकिन अल्लाह सुबहाना ताला वो, आप कहते हैं ना, अल्लाह ने कहा है कि उंगली दो तो मैं तुम्हारा हाथ थाम लूंगा, और मैंने यही महसूस किया है, एक दफा मना करने के बाद फिर मुझे मना करने में कभी कोई हिचकिचाहट नहीं हुई, अल्हम्दुलिल्लाह। और उसी में फिर मेरी साथी मेरी औलाद बनी, एक जगह गए भी तो उसने कहा मम्मा ये क्या हो रहा है, मैंने कहा हाँ लेकिन ये ट्रेडिशनल तरीका है ये वो, मम्मा मगर म्यूजिक तो हराम है। तो ये हम जो ढोल हैं ये हैं, तो अच्छा मुझे सचवात में उसका भी पूछना था कि हजूर साहब से मैंने कहा था कि अंसार की औरतों को गाने का शौक है तो शादियों में ना, कुछ ऐसी हदीस थी, तो वो उनका क्या तरीका कार था उसका, कुछ आपको पता है? जज़ाकअल्लाह खैर, बारकअल्लाह फीक। देखिए, अंसार की औरतों की जो खूबी है कि वो अपने बच्चों से बहुत मोहब्बत करने वाली है ना, यानी अपने बच्चों की खास, और खासकर देखिए कि गाने का कहीं नहीं आता कि अंसार की औरतों को, हाँ बच्चियों ने अलबत्ता जब अल्लाह के नबी मक्का से मदीना माइग्रेट किए थे तो आपने डफ के जरिए से बच्चियों ने अल्लाह के नबी का इस्तकबाल किया था ना, तो वो अगर शादी इसी से, जैसे जो आगे जो उलमा है वो यही कहते हैं कि अगर बच्चियाँ खुशी के मौके पर डफ वगैरह ईद के मौके पर या शादी पे कर लेती हैं तो ठीक है ना, लेकिन ये जो बड़े धमाल स्टेज पे जो एक कहते हैं ना कि हमसा हो तो सामने आए, वो वाली बात होती है कि आज तो हम ही जज हैं, और इतना बुरा लगता है, और वो आज मुसलमान भी अनफॉर्चुनेटली वेस्टर्न कल्चर से इतना मुतासर हैं कि वो जो धूम और धमाल है अल्लाह ताला बस बचा के रखे। हालांकि बारह सुभान अल्लाह सच्चे बात में हमारे बच्चों को इस चीज का जो है ना, पाकिस्तान में ये सब आम है, यहाँ पे बच्चों को शऊर नहीं है, लेकिन गलती हमारी है कि हम उनको शऊर दिलवा देंगे ऐसी जगहों पे ले जाके ना, तो जब जी ये चीज उनकी फितरत में है ही नहीं तो उसको हम बचा सकते हैं बहुत आसानी से, अल्हम्दुलिल्लाह, जजाक अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह खैर बारक अल्लाह फीक। वही कुम आमीन बारकअल्लाह फीक। ये सिस्टर थोड़ा सा मैं जी वो जी एक हदीस ये नहीं थी कि हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला के पास एक लड़की रहती थी तो उनका ये शादी करना चाहिए, तो एक दिन आप तशरीफ लाए तो कहा भी आयशा कोई ढोलकी का या कोई गाने वाली का इंतजाम करती, कुछ इस तरह का है ना? उसी हदीस का मैं पूछ रही थी जी, जी। अच्छा अगर है भी तो वल्लाहु आलम बिस्सवाब मेरे माइंड से निकल गया, मैं इसको कंफर्म करूंगी। और याद रखिए, कोई बड़ी औरतें कभी भी, अगर आपको लगता है जो हमारे माशरे में अमूमन होता है ना, बड़ी बड़ी औरतें और स्पेशली यंगस्टर्स मुराद है कि जो आफ्टर प्यूबर्टी की एज में आ जाती हैं, उनके लिए तो कहीं से भी इस तरह की चीजें नहीं आती हैं, लेकिन वल्लाहु आलम मैं शायद, अगर मेरे जहन से निकल रहा है तो मुझे अभी ये बात याद नहीं, लेकिन मैं इंशाल्लाह दोबारा इसको चेक कर लूंगी। बारकल्लाहु फीक, वल्लाहु आलम बिस्सवाब। सिस्टर वहीदा प्लीज आप ले लीजिए इंशाल्लाह क्विकली माइक, टाइम कम है हमारे पास, सिर्फ 5 मिनट से, तो 1 मिनट ले लीजिएगा इंशाल्लाह। जी जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व वही हर चीज का खुलासा मैंने जो अपने लिए लिया है वो है बरकातुहू। साबित कदमी, कि सुभान अल्लाह, अगर हम साबित कदम रहेंगे किसी भी काम में तो वो काम मुकम्मल होगा, अगर इंशाल्लाह ये हम इधर उधर ये वो करेंगे तो वो काम कभी भी नहीं पूरा होएगा, ये एक मिसाल है। इसी तरह अगर हम दीन में साबित कदम रहेंगे कि यही हमारा दीन है, इसी पे तवक्कल, इसी पे भरोसा है, तो फिर अल्लाह के हुक्म से हम काफी चीजों से बच जाएंगे। क्यों हमारा नजरिया एक होएगा कि हमने इसको दीन को पकड़ा, इसी पे साबित कदम रहना है, फिर उसी के हिसाब से हम चलते जाएंगे। अगर हम थोड़ा सा डग मंगाएंगे ना कि ये कैसे करना है, जैसे हम सवाल अक्सर करते हैं, लेकिन नहीं वो हमारे पास चीजें हैं, हम खोल के देख सकते हैं कि नहीं जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया वही है, उससे ना आगे ना पीछे, कि कैसे हमने अमर बिल मरूफ करना है और अनिल मुनकर करना है, कि नेकी का हुक्म कैसे देना है और बुराई से कैसे रोकना है, ये सब अगर हम तकवा की हालत में देखें कि अगर ये सारी चीजें, वो सारी एक ही चीज है, तकवा साबत कदमी, ये चीजें अगर हम में आ जाएं तो अल्लाह के हुक्म से हमें फिर वो हमारा रास्ता जो है ना अगला आसान होता जाएगा, अगर हम जी
आप शेयरिंग करती हैं अल्लाह ताला, आप जो भी अपनी फीलिंग्स शेयर करती हैं अल्लाह ताला आपके हक में और हम सबको उससे फायदा दे। आपने बहुत अच्छी बात की साबित कदमी के हवाले से, ये एक आम मिजाज सा बन गया है कि हमें क्या होता है, हम अब अपने कोर्सेज के हवाले से देखिए, आपको पता है मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पे कोर्सेज की ऑफर्स आती रहती है ना, और ऐसे मौके पर अक्सर होता है कि हम एक कोर्स को लेते हैं, अभी हमने एक कोर्स किया भी नहीं होता, हमें कहा जाता है ओ किसी भी वजह से हम लैग बिहाइंड हो गए, दूसरे कोर्स की ऑफर आती है हम कहते चलो हम इसमें चले जाते हैं, वो आप एक के बाद दूसरा, और आप ऐसे लोगों को अक्सर देखेगा जिनमें मुस्तकिल मिजाजी नहीं होती ना, वो इधर उधर की जंप लगाते हैं और 8-10 साल के बाद उनके पास हाथ में कुछ नहीं होता। तो जितनी ज्यादा जैसे इन्होंने जिस चीज की तरफ तवज्जो दिलाई सिस्टर वहीदा ने कि साबित कदमी होगी तो कुछ ना कुछ आप जिंदगी में भी अर्न करेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह कयामत में तो है ही इसका अजर ना, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम आता है ना, अल्लाह ताला को वो काम ज्यादा पसंद है जो थोड़ा हो मगर वो उसमें कंसिस्टेंसी हो, साबित कदमी हो, ना इधर उधर छलांग लगाए। इतना अच्छा आपका बुखारी का कोर्स चलता है, आप उसको इस्तेकामत के साथ लीजिए, इतनी हिकमतें आपको मिलेंगी जिंदगी के अंदर, ठीक है पिसलेंगे बार बार गिरेंगे लेकिन इंशाल्लाह वक्त आएगा कि कुछ ना कुछ अर्न जरूर करेंगे ना। बारकअल्लाह सिस्टर अतिया प्लीज आप लीजिए इंशाल्लाह क्विकली। अस्सलामुअलैकुम सिस्टर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। यही ना आज के खुलासे कुरान से भी यही था कि तक्वा जब हमारी जिंदगी में होगा तो ही हम अल्लाह से डरते हुए अपने आमाल करेंगे और उसी के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारेंगे। जी सिस्टर बहुत अच्छी बात की, जितना ज्यादा तकवा आएगा वो इल्म आपको फायदा देगा, और तकवे के बगैर अगर आपका इल्म है तो वो फिर आपको नुकसान देगा, वो डिप्रेशन एंजाइटी या इसी तरह की जो भी बीमारियां पहले तो कभी सुनने को मिलती नहीं थी लेकिन अब इतनी आम है क्योंकि इल्म अमल का हिस्सा नहीं बना। अल्लाह ताला मुझे और आपको ऐसा करने वाला बनाए। सिस्टर फरीदा प्लीज आपको एक लिए एक मिनट ले लीजिए इंशाल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये जो आप बोला था ना कि अंसार की औरतों के बारे में ये शख्स यासर कादरी ने इस पे रेफरेंस दी थी, और वो ये कह रहे थे कि जब ये फतेह वो मदीना में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माइग्रेट करके गए थे तो औरतों ने उनको इस्तेमाल किया था, लेकिन ये कि वो ये कह रहे कि इट इज परमिसेबल इन अ गैदरिंग इन विच देयर आर वुमेन अलोन, के जैसे कोई महफिल में और थोड़ा बहुत ये अपनी खुशियां जाहिर कर सकती हैं, लेकिन इट्स नॉट टू द एक्सटेंड के आप लोग ब्लास्ट पे म्यूजिक चला के और इस तरह की वो बेहुदा किस्म के डांस और ये वो, दैट्स नॉट परमिसेबल। उन्होंने इस पे ऐसे बात की थी शेख यासिर कादरी ने। दूसरी ये बात है कि तकवा के बारे में मैं ये कह रही थी कि अगला महीना जो आ रहा है हमारा रमजान का, इट्स बेस्ड ऑन तकवा, एंड दैट तकवा विल इंशाल्लाह, आपने जैसे बताया कि अपने लिए मगफरत की दुआएं का ये सब, तो इट्स अ मंथ दैट वी शुड बी सीकिंग फॉर एंड लुकिंग टूवर्ड्स, तो कि अल्लाह ताला से हम सब के गुनाह माफ करें खुशी मनाना जायज है, लेकिन कहां ये कि दीन वाले होके और दीन का लिबादा उड़ के और फिर हम इस अंदाज से डांस और ढोलकियां और पता नहीं किस किस अंदाज से क्या क्या कुछ करें। देखिए जो तकवा होता है ना वो आपको खुद ही ये काम करने नहीं देगा, क्योंकि आपको पता है कि आपको कितनी देर की खुशी मिलेगी। खुशी तो अंदर अंदर की होती है ना, और जिसका जिसको सुकून और इत्मीनान अल्लाह के कलाम से मिलता है उसको ये दुनिया की चीजें, स्पेशली वो चीजें जो कि आपको गिना की तरफ ले जा सकती हैं, आई मीन इवन लेडीज पार्टीज में भी आप देख लीजिए, अगर आप थोड़ी देर के लिए ढोलकी या इस तरह से लुटी डालते हैं तो आपके अंदर क्या आता है, आपका दिल चाहता है और कहने, क्यों, क्योंकि वो वही बात है, अंदर जब तकवा होगा वो आपको एक स्टेप लेने पर
भी जैसे कहा जाए नहीं लेने देगा आपको, तो ठीक है अगर ऐसी पार्टी में आप देख रहे हैं कि जहाँ गर्ल्स की पार्टी, अपने हाथ से रोक दीजिए कि हल्का फुल्का तो ठीक है, लेकिन कहाँ ये कि अस्तगफिरुल्लाह दो दो घंटा वल्गर चीजों में टाइम जाया किया जाए, तीन तीन घंटा या लम्हों की हमें फिक्र है कि हम अपनी आधी जिंदगी जाया कर चुके हैं, कहाँ ये कि हम लुड्डी धमाल और इसमें पढ़ के और हम भी उसका हिस्सा बन जाए। स्पेशली मैं अपने आप को कह रही हूँ, फिर हम सब बहनों को कह रही हूँ कि हम स्पेशली अगर इस चीज में हैं तो हमें थोड़ा सा इस चीज को मतलब इससे हटना चाहिए। अगर ठीक है अगर आप गर्ल्स में भी हैं, लेकिन घंटा तीन घंटे का हिसाब कौन देगा जब कल क़यामत के दिन आपसे पूछा जाएगा कि जो वक्त मिला था उसको कैसे गुजारा ना, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी को उसी वक्त अल्लाह का जिक्र कर लें या कोई अच्छी सी बात कह दें तो मुझे लगता है वो ज्यादा प्रोडक्टिव है। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानी करे। सिस्टर मुनिया लास्ट है, बस एक मिनट ले लीजिएगा आप, टाइम नहीं है हमारे पास, इंशाल्लाह क्लास का टाइम शुरू हो रहा है जी, इंशाल्लाह सिस्टर मुनीरा क्विक ले लीजिए। मैंने कहा ये जो सब आपने भी एलैबोरेट किया कि भाई ढोलक बजाना है या लोगों को गैदरिंग में बुलाना है या गाने गाना है, देखें यहाँ पे जो दीन वाले भी हैं ना वो भी ये चीज को अभी तक बरकरार किए रखे हुए हैं, ढोलक भी बजती है, नाचते भी हैं, सब कुछ करते हैं। जब पूछा जाए एज ए स्टूडेंट हम लोग तो वो कहते हो हमारे भाई हमारे माँ या हमारा फादर नहीं चाहते कि इतनी सादगी से शादी की जाए। मैंने खुद ऐसी चीज़ों में अटेंड और आपने भी अटेंड किए हैं वही शादियां जो मैंने अटेंड की हैं, मगर हम लोग कुछ नहीं कह सके। आपको याद है जब यहाँ शाहिदा की बेटी की मारिया की मैंने ढोलक रखी थी तो आप और अम्मी आए थे, आपने मुझे कहा था नहीं सिस्टर मुनीरा ये नहीं होगा, हमने कहा ठीक है, हमने नहीं बजाई थी। हालांकि ना किसी को गाना आता हम औरतों में, ना किसी को डांस आता है, कुछ नहीं आता, सिर्फ ये टाइम जाया होना है। मगर ये है कि हम लोग तो मान गए मगर यहाँ के बहुत सारे लोग नहीं मानते। और जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की लड़कियां या औरतें थीं तो वो मानने वाली थीं, वो तकवा रखने वाली थीं, वो ठीक है उनके जज्बात, सबके जज्बात होते हैं मगर लिमिटेड होने चाहिए और उन पे कंट्रोल होना चाहिए। बिल्कुल, बस वही बात है कि अल्लाह ताला हमें वो तकवा दे जो हमें बुराइयों से रोक दे। और अल्लाह अभी भी है ये बुराइयां और करती है यहाँ पे दीन वालियां करती हैं। जी जी बस वही बात है ना, फिर हमारी और पकड़ हो जाएगी कि अगर हम दीन का लिबादा उड़कर लोगों को मिसगाइड करेंगे तो आप सोचिए कि लोग हमें एक सिंबलाइज कर देते हैं ना कि ये दीन वाली अगर ये करें तो इट्स मीन ये फेयर है, ये ठीक है। फिर मुझे अल्लाह ना करे हम में से कोई अगर इस तरह से दीन का लिबादा उड़कर और इस तरह से लोगों को अपनी महफिल में इस तरह से बुलाने वाला है तो बस अल्लाह से कसरत से रमज़ान की घड़ियों में अल्लाह का खशियत मांगी, उसका तकवा मांगी। अल्लाह ताला हम सबको खशियत ऐसी दे दे कि वाकई हम अल्लाह के खौफ से उसकी मोहब्बत से उस बुरे काम को छोड़ दें। जज़ाकअल्लाह खैर, बारकअल्लाहु फीक, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك। आयत तदब्बुर देख लेते हैं, वलो अन अहल القرآن, ये वाली जो आयत है कि अगर यकीनन बस्तियों के लोग ईमान ले आते और अल्लाह ताला से डर कर रहते तो हम जरूर उन पर आसमान और जमीन से बहुत सी बरकतें खोल देते। बरकतों का खजाना ही है कि ईमान लाकर अल्लाह से डरना, ठीक है ना। और लेकिन उन्होंने क्या किया, झुठला दिया तो हमने उसकी वजह से उन्हें पकड़ लिया जो वो कमाया करते थे। तो आज से इंशाल्लाह सबसे ज्यादा वर्क तकवे पे करना। पिछले तौरा कुरान में मैंने तकवे को बहुत इलाबरेट किया था, अगर आपको टाइम मिले तो उसको जरूर सुनिए, इंशाल्लाह आपको फायदा देगा, अल्लाह ताला हम सब के लिए आसान कर दे। इसके साथ साथ देखिए आज की दुआएं जो आप पढ़ी गई हैं उसको देख लीजिएगा इंशाल्लाह। उसके साथ साथ देखिए कि जो करने के काम है ना नाइन्थ, जो उसके अंदर जो अमली काम है वो आपके सामने स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। टाइम नहीं होता तो आपके सामने पढ़ सकूं, लेकिन इंशाल्लाह आप चेकलिस्ट की शक्ल में इसको एक दफा अपने लिए देख सकते हैं और अपने लिए अमल की राहें खोल सकते हैं। चलिए जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा, सुभानकअल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जज़ाकअल्लाह खैर, बारकअल्लाहु फी